हेलो किड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग सीखेंगे पेट्स एनिमल्स नेम, पालतू जानवरों का नाम। काऊ, काऊ मीन्स गाय। हॉर्स, हॉर्स मीन्स घोड़ा। कैट, कैट मीन्स बिल्ली। डॉग, डॉग मीन्स कुत्ता। गोट, गोट माने बकरी। सबसे पहले कलर्स नेम जानते हैं। ये है लाइट ग्रीन कलर, ये है पिंक कलर, ये है स्काई ब्लू कलर, ये है रेड कलर। चलो वीडियो शुरू करते हैं। C O W, cow, cow means COW, cow, cow means गाय। HORSE, horse, horse means HORSE, horse, horse means घोड़ा। CAT, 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 cat माने बिल्ली। DOG, डॉग, डॉग माने कुत्ता। GOAT, गोट, GOAT, गोट, गोट माने बकरी। काऊ, काऊ मीन्स गाय। हॉर्स, हॉर्स मीन्स घोड़ा। कैट, कैट मीन्स बिल्ली। डॉग, डॉग मीन्स कुत्ता। गोट, गोट मीन्स बकरी। अगर किड्स मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना।